दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ प्रशांति निलयम एक्सप्रेस ट्रेन के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन पर क्लिक जरूर करें ताकि इस चैनल से रिलेटेड न्यू वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कोई पसंद की वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। दोस्तों, यह ट्रेन काचीगुड़ा से यशवंतपुर जंक्शन तक चलती है। इस ट्रेन का नंबर है 17 603। यह ट्रेन 13 घंटे 25 मिनट में अपनी दूरी कवर करती है। टोटल दूरी जो यह कवर करती है वो है 665 किलोमीटर। इस ट्रेन की एवरेज स्पीड है 49 किलोमीटर पर आवर और इसके तकरीबन 18 स्टेशन हैं। यह डेली ट्रेन है, हफ्ते के सारे दिन चलते हैं। अगर बात करें इसके टिकट किराए की तो दोस्तों इसमें एसी फर्स्ट क्लास, एसी सेकंड टायर, एसी थर्ड टायर, स्लीपर क्लास, अनरिजर्व जनरल डिब्बे अवेलेबल हैं। एसी फर्स्ट क्लास का किराया है 1975 रुपये, एसी सेकंड टायर का किराया है 1180 रुपये, एसी थर्ड टायर का किराया है 825 रुपये, स्लीपर क्लास का किराया है 305 रुपये, अनरिजर्व जनरल डिब्बे का किराया है 155 रुपये। यह अपडेटेड किराया नहीं है दोस्तों। अपडेटेड किराया जानने के लिए आप किसी भी रेलवे की वेबसाइट पर जाकर एक बार ज़रूर कंफर्म कर लें। चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं इसके टाइम टेबल और इसके स्टेशनों के बारे में। यह ट्रेन काचीगुड़ा से हर रोज़ रात के 9:05 पर 3 नंबर प्लेटफॉर्म से रवाना होती है। अगला इसका स्टेशन आता है शादनगर, जहां पर यह रात के 9:49 पर पहुंचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है महबूब नगर, जहां पर यह रात के 10:36 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है गदवाल जंक्शन, जहां पर यह रात के 11:44 पर पहुंचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है कुरनूल सिटी, जहां पर यह रात के 12:50 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है धोने जंक्शन, जहां पर यह रात के 2 बजे पहुंचती है और 5 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है दोस्तों मदिकेरा, जहां पर ये रात के 2:29 पर पहुंचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसके बाद ये अपने अगले स्टेशन गुंतकल पर पहुंचती है रात के 3:30 पर और 10 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है गुटी जंक्शन, जहां पर ये सुबह के 4:08 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है अनंतपुर, जहां पर ये सुबह के 5:08 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है धर्मावरम, जहां पर ये सुबह के 6:13 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसके बाद इसका अगला स्टेशन आता है श्री संत राय प्रशांति निलयम, जहां पर ये सुबह के 6:58 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसके बाद ये अपने अगले स्टेशन पेनुगोंटा जंक्शन पर पहुंचती है सुबह के 7:19 पर और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है हिंदूपुर, जहां पर ये सुबह के 7:53 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका अगला स्टेशन आता है गौरीबिदनूर, जहां पर ये सुबह के 8:18 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। अगला इसका स्टेशन आता है दोस्तों दोड़बल्लापुर, जहां पर ये सुबह के 9:09 पर पहुंचती है और 1 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसका सेकंड लास्ट स्टेशन आता है यलहंका जंक्शन, जहां पर ये सुबह के 9:43 पर पहुंचती है और 2 मिनट के स्टॉप के लिए रुकती है। इसके बाद ये अपने आखिरी स्टेशन यशवंतपुर जंक्शन पर पहुंचती है सुबह के 10:30 पर और 5 नंबर प्लेटफॉर्म पर जाकर अपनी यात्रा समाप्त कर लेती है। इसी के साथ इस ट्रेन की वीडियो की जानकारी समाप्त होती है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।